जय श्री राम भाइयों। आपकी गाड़ी जो गड्ढे में जाती है और कट की आवाज़ करती है, उसका सारा सलूशन मैं आपको दे दूंगा। जो भी दिक्कत आ रही सारा सलूशन दे दूंगा मैं आपको। रेट टू रेट बात बता दूंगा कितने रुपए की क्या चीज़ पड़ेगी। आओ देखते हैं भाइयों। आपको नीचे जाना है, शॉकर अमाउंट के पास ये जो राड होती है ये वाली, ये लंबी लंबी राड है, इसको डलवाना है। यही राड 430 रुपये की पड़ती है, दोनों साइडों की पड़ेंगी। 430 यानी कि 860 रुपये हो गए। और ये वाली जो होती है स्टेयरिंग के पास, ये आपको मिलेगी 425 रुपये की, ये पड़ेगी। यही दोनों राडें ख़राब होती हैं, तीनें चीज़ें पड़ेंगी आपकी गाड़ी में और कुछ नहीं होता है। कट कट की आवाज़ आपकी हमेशा के लिए बंद हो जाएगी। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मिस्त्री के पास जाना है, बस यही सब बता देना। शॉकर अमाउंट डलवाना, बाकी जो कुछ भी डलवाना है आप डलवा लेना। बस चीज़ें यही दिक्कत करती हैं, बस कुछ भी नहीं। आप मिस्त्री के पास जाओ बेखटक और सारा सामान डलवा लो, कुछ नहीं होगा आपको। सारी आवाज़ चली जाएगी, आपकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी बस।